सो गाइस, जैसे ही आज हम बजरी पैरोट की कॉलोनी में पहुंचते हैं, आप देख सकते हैं चारों ओर हमारे बर्ड्स बैठे हुए हैं। मुझे लगा कि इनकी मटकियों में बहुत सारी आवाज़ें आ रही हैं, तो कुछ ना कुछ हमें देखने को मिलेगा। तो जैसे ही हमने एक मटकियाँ चेक करी तो देख सकते हैं यहाँ पर कितनी ही ज़बरदस्त क्वालिटी की हर मटकी के अंदर आपको यहाँ पर बच्चे देखने को मिल रहे होंगे। बहुत सारी मटकियों के अंदर यहाँ पर अंडे भी रखे हुए थे दोस्तों। और बच्चों की क्वालिटी देखें, हर एक मटकी के अंदर आपको बहुत ज़बरदस्त तरीके के बच्चे मिल रहे हैं। और यहाँ पर आपको फीमेल्स भी बैठी दिख रही होंगी। पूरी मटकी मैंने यहाँ पर आपको चेक करा दी एकदम रैंडमली। तो दोस्तों, कैसा लगा आज का ये वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आगे बहुत सारे वीडियो आने वाले हैं, तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो